नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस कर रहे हैं ओपीएससी एएसओ का जो सोल्यूशन है उसको। सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे करंट अफेयर से, बोथ इंटरनेशनल और नेशनल इवेंट से। उसके बाद जो हिस्ट्री थी यहाँ की, इंडिया की जो मॉडर्न हिस्ट्री है, उससे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे। ओडिशा की हिस्ट्री से लगभग उतने क्वेश्चंस नहीं थे, और ना ही ओडिशा की ज्योग्राफी रिलेटेड कोई ज्यादा क्वेश्चंस थे। ये सारी चीजें हम देखेंगे इस पेपर के एनालिसिस में। So let's start. Which is not correct about the right to privacy as per the judgment delivered by the Supreme Court of India? Option A, it is a fundamental right of the citizens. Option B, it is an intrinsic part of Article 21 of the Constitution of India. Option C, it is absolute, unlike the right to life and personal liberty. And option D, it is a unanimous decision by a 9-judge bench of the Supreme Court headed by Honorable Chief Justice J.H. Kehar. Iska answer hoga C, that it is absolute, unlike the right to life and personal liberty. Question number 2, which places shall be the terminals for the first bullet train of India? Iska jo correct answer hai, wo hai Mumbai to Ahmedabad. Third question, which team did win the Ranji Trophy 2017-18? Answer is Vidarbha. Fourth question, who is the recipient of Dada Saheb Phalke Award 2017? And the correct answer is Vinod Khanna. Question number 5. Which month shall be celebrated every year as the National Nutrition Month under Poshan Abhiyan? The answer is option A, March. The sixth question is, who have won the 2018 Raman Magsaysay Award? Raman Magsaysay Award जो है वो एशिया का नोबेल प्राइज कहा जाता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, भारत भटवानी एंड सोनम वांगचक। भारत भटवानी जो है दुनिया में जितने मेंटली अफेक्टेड पुअर हैं और जिनके साथ किसी तरह का कोई टॉर्चर हुआ हो तो उनको दोबारा से ह्यूमन डिग्निटी उनकी रिस्टोर करने के लिए वो काफी ज्यादा काम करते हैं इस डायरेक्शन में। और सोनम वांगचक, अगर आपको याद होगा, 2009 में एक मूवी आई थी थ्री इडियट्स, इन्होंने उसमें फीचर किया था एज फुनसुक वांगडू। ही वाज अ बिग इंस्पिरेशन। तो सिमिलर एजुकेशन सिस्टम उन्होंने लद्दाख में स्टार्ट किया था, जिनकी वजह से उनको यहाँ पे अवार्ड मिली है। ही इज अ 51-year इंजीनियर हु ट्राइज टू इम्प्रूव द लाइफ opportunities of Ladakh youth population by making a unique systematic collaborative education system over there. He wishes to engage all sectors of the local society to harness science and culture creatively for the economic progress, thus setting an example for minority people in the world. Okay, next question. Which country has allowed women to drive with effect from June 2018? Iska answer hai Saudi Arabia. Question number 8. Which country did host the Commonwealth Head of Government Meeting 2018? The answer is England. UK ke Buckingham Palace mein ye meeting hui thi. Question number 9. Which city has been projected by the Population Division of United Nations Department of Economic and Social Affairs to be the most populous city of the world in 2028. तो इनमें से कौन सा सिटी ऐसा है जो कि एक्सपेक्टेड है 2028 में सबसे पॉपुलस होने का? सो द आंसर इज दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 10, हु इज द ऑथर ऑफ द बुक गांधी द इयर्स दैट चेंज्ड द वर्ल्ड? द आंसर इज, द ऑप्शंस आर बिपिन चंद्र, रामचंद्र गुहा, रोमिला थप्पर, फतिमा मीर, and the answer is Ramachandra Guha. Question number 11, which battle did put an end to the French challenge to British supremacy in India? Battle of Seringapatnam, Battle of Plassey, Battle of Buxar and Battle of Vandivash. तो जैसा कि आप जानते हैं, जब यहाँ पे ब्रिटिशर्स आए थे तो यहाँ पे चार एंग्लो फ्रेंच वॉर हुआ था, उनमें से एक वॉर था बैटल ऑफ वांडीवाश। इसके तहत फ्रेंच पूरी तरह से अपना सुप्रीमेसी इंडिया पे छोड़ देता है और यहाँ के छोटे मोटे टेरिटरीज में रहता है, जैसे कि पौंडीचेरी, चंदन नगर। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 12, विच इज नॉट करेक्ट। ओडिशा वॉज कॉन्कर्ड बाय द ब्रिटिश इन 1803। ओडिशा वॉज रूल्ड बाय मराठास एट द टाइम ऑफ कॉन्क्वेस्ट। Odisha was ceded to the East India Company by the Treaty of Argaon, and Odisha's conquest was effected by Richard Balleschley. The correct answer is option C, 1803 में conquest हुआ था, Richard Balleschley के under में ही हुआ था और उस time पे Marathas यहाँ पे rule करते थे। Question number 13, which act did introduce the principle of elections? The correct answer is option A, Indian Council Act 1892. Question number 14,
Where was the revolt of 1857 kindled? Option C is correct. Barakpur, center of revolt. Halaki tha Meerut, but ye start hua tha Barakpur se, jahan pe Mangal Pandey naam ke jo sipahi the, unhone mana kar diya tha ki wo greased cartridge ko use nahi karenge aur iske wajah se unko maar diya gaya tha, hang kiya gaya tha unko. Question number 15. Where was the headquarters of Gadar Party established? जैसे इंडिया में काफी सारे इंडियन नेशनल मूवमेंट्स के ग्रुप्स बने थे, वैसे इंडिया के बाहर भी बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स बने थे. तो गडर पार्टी एक ऐसा पार्टी है जो सैन फ्रांसिस्को यूएसए में बेस्ड था. 1913 में गडर पार्टी एक पंजाबी लीडर्स की एस्टेब्लिशमेंट थी. हाउएवर इसके लीडर्स बहुत सारे थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे, मुस्लिम भी थे. जो इनके प्रेसिडेंट थे वो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, सोहन सिंह भकना. ये प्रेसिडेंट थे गडर पार्टी का. गडर पार्टी का इनिशियल नेम था पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन और ये इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट से लिंक्ड था. क्वेश्चन नंबर 16. वेयर डिड गांधी जी एड्रेस अ पब्लिक मीटिंग एट कटक ड्यूरिंग द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट? सो इसका आंसर होगा मार्च 23, 1921 में गांधी जी ने एड्रेस किया था नॉन कोऑपरेशन मीटिंग इन कटक. ये काठोजोड़ी रिवर का जो बैंक है वहां पे हुआ था और गांधी जी ने तीन पॉलिसीज फॉर्मुलेट किए थे यहाँ पे. एक ये कि 1,00,000 चरखे डिस्ट्रीब्यूट करने चाहिए, 1,00,000 यहाँ पे कांग्रेस मेंबर्स बनने चाहिए ओडिशा में, और जो तिलक स्वराज फंड है उसकी फंडिंग में 3,00,000 का कलेक्शन की बात हुई थी इस सेशन में. तो ये मार्च 23, 1921 में हुआ था. ऑप्शन बी इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन. वेयर डिड गांधी जी ब्रेक द सॉल्ट लॉ एट दांडी? तो जैसे कि आप जानते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930 में स्टार्ट हुआ था फ्रॉम द साबरमती आश्रम ऑन 12th ऑफ मार्च, और 6th अप्रैल में वो दांडी पहुंच गए थे और वहां पे उन्होंने सॉल्ट लॉ तोड़ा था. गांधी जी का एक डिमांड था कि लोग जो कॉमन पीपल है उनको सॉल्ट टैक्स ना देनी पड़े, पर इसको जब लॉर्ड इरविन ने मना कर दिया था, उनके 11 पॉइंट डिमांड रिपोर्ट को सिंपली रिजेक्ट कर दिया था, तो गांधी जी ने यहाँ पे सॉल्ट लॉ डायरेक्टली तोड़ा था दांडी में. और ये कब हुआ था? 6th ऑफ अप्रैल 1930 में. ऑप्शन डी इज करेक्ट. क्वेश्चन नंबर 18. वेयर डिड सुभाष चंद्र बोस एस्टैब्लिश द प्रोविंशियल गवर्नमेंट फॉर फ्री इंडिया? द आंसर इज सिंगापुर. क्वेश्चन नंबर 19. व्हाट इज नॉट करेक्ट रिगार्डिंग द preamble of Indian Constitution? So options are, it embodies the ideals of the Constitution, it is an integral part of the Constitution, it cannot be amended, and it is enforceable in a court of law. Preamble is an integral part of the Constitution. तो since वो एक integral part है Constitution का, तो जब Constitution amend हो सकता है, preamble भी amend हो सकता है. So option C is correct, कि it cannot be amended. What does Article 35A of the Indian Constitution provide for? Option A, inapplicability of declaration of national emergency in Jammu and Kashmir without concurrence by the government of the state. Option B, limitation of fundamental rights of the armed forces personnel deployed in insurgency areas. Option C, saving of laws with respect to permanent residents of Jammu and Kashmir and their rights. Option D, restriction to citizens' rights in the area under force of martial law. आर्टिकल 35A क्लियरली ये बताता है कि जो जम्मू एंड कश्मीर के परमानेंट रेसिडेंट्स हैं उनके लिए कुछ स्पेशल राइट्स और कुछ स्पेशल प्रोविजंस फिक्स किए जा सकते हैं. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन. हु आर द इलेक्टर्स फॉर द ऑफिस ऑफ द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? सो यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है. जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है और जो वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है, यहाँ पे एक डिफरेंस है. जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है तो उनके इलेक्टोरल कॉलेज में नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं आते, बट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल कॉलेज में नॉमिनेटेड मेंबर्स आते हैं. ठीक है, नॉमिनेटेड मेंबर्स क्या होते हैं? जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे लोकसभा में टोटल सीट्स होते हैं 545, इसमें से दो सीट जो होते हैं वो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं फ्रॉम द एंग्लो इंडियन कम्युनिटी. उसी तरह राज्यसभा में 12 मेंबर्स को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं फ्रॉम अमंग द पीपल हु आर स्पेशलाइज्ड इन वेरियस एरियाज. सो यहाँ पे आपका आंसर होगा इलेक्टेड एंड नॉमिनेटेड मेंबर्स ऑफ द लोकसभा एंड द राज्यसभा. क्वेश्चन नंबर 22. व्हाट इज एन एडवांस ग्रांट मेड बाय द पार्लियामेंट पेंडिंग रेगुलर पैसेज ऑफ द बजट कॉल्ड? अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 114, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से कोई भी पैसा निकालना इम्पॉसिबल है विदाउट पासिंग द पर्टिकुलर बिल इन पार्लियामेंट फॉर स्पेंडिंग ऑन द डे टू डे अफेयर्स ऑफ द पार्लियामेंट. एक बिल पास की जाती है जिससे कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से कुछ पैसे निकाले जा पाए, और वो है अप्रोप्रिएशन बिल.
वोट ऑन अकाउंट, किसी पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर के लिए वोट ऑन अकाउंट पास की जाती है अगर पैसों की जरूरत पड़ती है और अभी बजट पास नहीं हुआ है उस ईयर का, तो जब नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी तो वो बजट अपनी पास करेगी, बट अभी जो एक्सपेंडिचर के लिए पैसे चाहिए उसको निकालने का परमिशन पास होता है बाय द वोट ऑन अकाउंट। नेक्स्ट वन है वोट ऑन क्रेडिट। वोट ऑन क्रेडिट होता है कि अगर किसी तरह का अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर हो जाता है तो उस केस में जो पैसे हैं वो कहां से आएंगे, तो उस केस में वोट ऑन क्रेडिट पास होता है। तो सप्लीमेंट्री ग्रांट में एक एक्सपेंडिचर एस्टिमेट दिया जाता है कि कितना पैसा एक्स्ट्रा चाहिए, तो उसे कहते हैं सप्लीमेंट्री ग्रांट। ठीक है, तो यहाँ पे चारों चीजें क्लियर हो गई। सो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा वोट ऑन अकाउंट। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 23, Which writ is issued by the Supreme Court or a High Court to command a public authority to perform a public statutory duty that is a part of their official duty, but they fail to perform? Okay, तो यहाँ पे चार writs है। Habeas corpus, यानी कि to have a body, mandamus, मतलब we command, certiorari, जब हाई कोर्ट लोअर कोर्ट के केसेस को रिव्यू करता है, और को वारंटो एक लीगल एक्शन होता है पर्सन या किसी ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट में कि वो अपना वारंट दिखाए। सो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी, मैंडमस। क्वेश्चन नंबर 24, विच सब्जेक्ट हैज बीन ट्रांसफर्ड फ्रॉम द स्टेट लिस्ट टू द कॉन्करेंट लिस्ट बाय द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। यहाँ पे चार टॉपिक्स है, पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन, एजुकेशन, एग्रीकल्चर एंड रोड ट्रांसपोर्ट। इनमें से सिर्फ एजुकेशन है जो कि कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, सो दैट इज द आंसर ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 25, When was the amendment providing constitutional status to municipalities made effective? तो ये एक एक्ट है जिसका नाम है नगर पालिका एक्ट। 1 जून 1993 को ये पास हुआ था और इसके तहत म्यूनिसिपलिटीज इफेक्ट हुए थे। क्वेश्चन नंबर 26, विच इज द लार्जेस्ट कंस्टिट्यूएंट ऑफ द एटमॉस्फेयर। तो एटमॉस्फेयर का जो कंस्टिट्यूएंट्स है उसमें 78% है नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.04% है और आर्गन 0.93% है। तो यहाँ पे जो सबसे ज्यादा कंस्टिट्यूएंट का बनता है वो है नाइट्रोजन, ऑप्शन डी इज करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 27, विच टाइप ऑफ रॉक इज ग्रेनाइट। क्वेश्चन नंबर 28, व्हाट इज नॉट करेक्ट विथ रिगार्ड टू अर्थक्वेक। क्वेश्चन नंबर 29, विच स्टेट इज नॉट बाइसेक्टेड बाय द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। गुजरात, ओडिशा, बंगाल, राजस्थान, इसका आंसर होगा ओडिशा। एज वी नो टोटल 8 स्टेट्स है जिससे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। क्वेश्चन नंबर 30, व्हाई इज चिलिका लेक कॉल्ड एज ए लगून। आई थिंक द आंसर इज ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 31, विच स्टेट हैज द लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन। द आंसर इज गुजरात। Where are the oldest rocks found? Himalayas, Aravali, Shivaliks, Indo-Gangetic Plain. The answer is Aravalis. Question number 33. Which state has the highest percentage of its geographic area covered by the forest as per the government report of 2018? So, Madhya Pradesh ka forest cover is 30.71%, Arunachal Pradesh ka 80%, Nagaland ka 75.33% and Mizoram ka 88.93%. So, the answer is obvious, Mizoram. Which is a tool of executive control to enforce administrative accountability? ये question public administration से है और एक tool जो होता है वो है audit. So audit is the answer A. Question number 35. What was the theme of the 21st National Conference on e-governance in 2018? The answer is technology for accelerating development. Question number 36, what is called as a rolling plan? The answer is a plan that changes its target and allocation every year. Question number 37, which is the most appropriate measure of the country's economic growth? The answer is GDP. Question number 38, which is the first open defecation free state? Rajasthan, Kerala, Sikkim, Himachal Pradesh. The answer is D, Himachal Pradesh. 39, which scheme is intended to provide market relevant skill development training to the youth? Sampada, Swayam, Saksham, Sankalp. तो यहाँ पे ये चारों प्लान्स के बारे में कुछ कुछ पता कर लेते हैं। सबसे पहला है संपदा। संपदा जो था ये एग्रो मरीन डेवलपमेंट के लिए था और एग्रो वेस्ट को रिड्यूस करने के लिए था। ये इम्प्लीमेंट किया गया था बाय कैबिनेट कमिटी ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, CCEA से। सो ये यहाँ पे रिलेटेड नहीं होता है। स्वयं एक पॉलिसी है बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर इम्प्रूविंग द एजुकेशनल पॉलिसी, सो दैट इज नो वेयर रिलेटेड टू दिस वन। थर्ड वन सक्षम। सक्षम एक प्रोग्राम है हरियाणा का। और फोर्थ वन है संकल्प। तो संकल्प जो है ये वर्ल्ड बैंक
से इनिशिएटेड है एंड दिस इज अ सब प्रोग्राम ऑफ द स्किल इंडिया मिशन. सो ऑप्शन डी होना चाहिए आंसर, संकल्प. What is the product Ulta Chhata used for? And the answer is conservation and harvesting rain water. Option D. Question number 41. Which is the first indigenous battle tank of Indian Army, Ajaya, Arjun, Bhishma, Vijayant? So the first indigenous battle tank of Indian Army was Vijayant. 1965 mein ye incorporate hua tha and it was operational till 2008. Ajaya aur Bhishma jo hai, ye dono proposed indigenous tanks hai in India. जो कि मेक इन इंडिया के इनिशिएटिव के तहत यहाँ पे बनाया जा रहा है. सो ये दोनों ही टैंक्स रशिया के मदद से बन रही है, बट इसका जो लाइसेंस होगा वो लाइसेंस इंडिया के इसको मिलेगा. दैट वे दे आर इंडिजिनस. क्वेश्चन नंबर 42. वेयर वॉज द राफेल एयरक्राफ्ट अक्वायर्ड फ्रॉम? तो ये बहुत ही फेमस सा क्वेश्चन था एंड आई थिंक एवरीबडी नोज द आंसर. द सॉल्ट एविएशन फ्रांस की एक सप्लायर है राफेल एयरक्राफ्ट का और इसको प्रोक्योर कर रहा था डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया. Question number 43. Where is the Indian National Defence University under construction? Amethi, Pune, Binola, Dehradun. The answer is Binola. ये हरियाणा का एक छोटा सा village है जहाँ पे ये start हो रहा है. Question number 44. What is the lander of Chandrayaan 2 named as? 2019 में Chandrayaan 2 launch होगा और इसका जो lander है उसका नाम रखा गया है विक्रम. ये नाम रखा गया है after the name of विक्रम साराभाई, जो कि इंडिया के फादर ऑफ स्पेस रिसर्च है. नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 45. व्हाट आर द नॉन स्टिकिंग कुकिंग यूटेंसिल्स कोटेड विद? द आंसर इज टेफ्लॉन सी. क्वेश्चन नंबर 46. व्हाट वाज द थीम ऑफ वर्ल्ड अर्थ डे ऑब्जर्व्ड वर्ल्ड वाइड टू डेमोन्स्ट्रेट सपोर्ट फॉर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन? द आंसर इज एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन. क्वेश्चन नंबर 47. व्हाट इज नॉट करेक्ट विद रिस्पेक्ट टू ऑलिव रिडली सी टर्टल्स? Option C. The egg of such turtles hatch at night and the hatchlings are highly sensitive to light. Ye option yahan pe galat hai. The hatchlings, they come out during the night not because they are sensitive to light but because they want to avoid any dangers from the daytime predators. To din mein koi unko khana jaye isliye wo din mein nahi nikalte, raat mein nikalte. Ye sensitive to light wala cheez galat hai. So option C yahan pe galat hoga. Question number 48. Which is not mentioned as a greenhouse gas in the Kyoto Protocol? So Kyoto jo hai ye Japan mein hai. 1997 mein Kyoto Protocol accept kiya gaya tha aur 2005 se ye implement kiya gaya tha aur ye recognize karta hai 6 greenhouse gases ko jo ki hai carbon dioxide, methane, nitrous oxide, HFC, hydrofluorocarbons, PFC, perfluorocarbons and SF6, that is sulfur hexafluoride. बट यहाँ पे ये कार्बन मोनोऑक्साइड को रिकॉग्नाइज नहीं करता है, विच इज ऑल्सो अ पोटेंशियल एयर पोल्यूटेंट. क्वेश्चन नंबर 49. हूज कंसेप्ट वॉज द नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट? द आंसर इज डी जवाहरलाल नेहरू. क्वेश्चन नंबर 50. हु इज एलिजिबल टू बी द चेयरमैन ऑफ द ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ इंडिया? एनएचआरसी के बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं कि एनएचआरसी जो है वो काफी इंपॉर्टेंट कमीशन है इंडिया का. 1993 में ये एस्टेब्लिश हुआ था. ये एक स्टैट्यूटोरी बॉडी है, दैट मींस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है. अभी जो इसके चेयरमैन है वो है एचएल डाटू. जो नेक्स्ट चेयरमैन बनेंगे इसके वो है जेएस खेहर. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज करेक्ट अबाउट द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? ऑप्शन ए इज करेक्ट. एड्रेस द फर्स्ट सेशन ऑफ पार्लियामेंट आफ्टर ईच जनरल इलेक्शन. क्वेश्चन नंबर 52. हु ऑफ द फॉलोइंग फाउंडेड द अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन? सो द आंसर इज ए महात्मा गांधी. Question number 53. 82.5 degree east longitude is geographically significant to India because? Option A is correct. तो जैसे कि आप जानते हैं कि एक कंट्री का जो बाउंड्री है वो काफी सारे longitudes को यहाँ पे कवर करता है. longitude से हमारा टाइम का वेरिएशन होता है, बट पूरे कंट्री में आप जहां जहां जाओ वहां पे टाइम को दोबारा से सेट करना तो पॉसिबल होता नहीं है. सो दैट इज वाई हम लोग एक कंट्री के लिए एक पर्टिकुलर लॉन्गिट्यूड को एक स्टैंडर्ड टाइम मान करके रखते हैं एंड दैट इज 82.5 डिग्री ईस्ट फॉर इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54. फॉर रेगुलेशन ऑफ द इंश्योरेंस ट्रेड इन द कंट्री द गवर्नमेंट हैज फॉर्म्ड विच ऑर्गेनाइजेशन? सो द आंसर इज इंश्योरेंस रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी. क्वेश्चन नंबर 55. फॉर व्हाट इज द मानस सेंचुरी इन आसाम नोन एज? सो ये फेमस है वन हॉर्न राइनो के लिए. ऑप्शन बी इज करेक्ट. क्वेश्चन नंबर 56. हिस्टोरियंस आर ऑफ द व्यू दैट ब्रिटिश साइंड द ट्रीटी ऑफ बसीन 1802 विद अ साइफर. हु वाज दिस साइफर? द आंसर इज बाजीराव टू. ऑप्शन सी इज करेक्ट. इन इंडिया
हाउ मेनी स्टेट्स शेयर द कोस्ट लाइन? तो इंडिया में सिर्फ 9 स्टेट्स हैं जो कि कोस्टल बाउंड्री शेयर करते हैं, नेमली गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल. क्वेश्चन नंबर 58. Which of the following mountain ranges form a dividing line between the Ganges Plain and the Deccan Plateau? The answer is option B, Vindhya. Question number 59. Integrated Kashang Hydroelectric Project and Saini Hydroelectric Project, which are being supported by the Asian Development Bank, are located in which of the following states? The answer is Himachal Pradesh, B. Question number 60. Via which among the following amendments of Constitution of India, Delhi was designated as the National Capital Territory, NCT? And the answer is 69th Amendment Act. Question number 61. What is the current repo rate in the second bimonthly monetary policy review of RBI for fiscal year 19? Question number 62. Which among the following acts has not been enacted by the Parliament of India? ऑप्शन ए AFSPA, एफ्सपा मतलब आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट, ये उन एरियाज पे लागू होता है जो डिस्टर्ब्ड एरियाज है, तो वहां पे आर्मी को स्पेशल पावर्स प्रोवाइडेड रहती है. ऑप्शन बी POTA है, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, ये 2002 में पास हुआ था. FEMA को 1999 में इंडियन पार्लियामेंट ने पास किया था. और MCOCA जो है यह महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा एनेक्टेड एक लॉ और इसको पार्लियामेंट में पास नहीं किया गया है. सो द आंसर इज सी, MCOCA. क्वेश्चन नंबर 63. हु अमंग द फॉलोइंग हैज रिटन द बुक टाइटल द पेरिल्स ऑफ डेमोक्रेसी? पेरिल्स मतलब होता है डेंजरस. द आंसर इज PC अलेक्जेंडर, ऑप्शन बी. क्वेश्चन 64. हु अमंग द फॉलोइंग वॉज द फर्स्ट स्पीकर ऑफ लोकसभा? सो द आंसर इज GV मावलंकर, ऑप्शन ए. क्वेश्चन 65. द 90 ईस्ट रिज is a submarine volcanic ridge located in which area? तो ये थोड़ा logical answer था. 90 east जो longitude है ये आएगी आपकी इंडिया के नीचे, क्योंकि इंडिया का जो longitudinal extent है वो है 67 and 8 minutes east से लेकर के 97 and 25 minutes east, तो ये उसी के बीच में कहीं पे आएगा. अब इंडिया के नीचे एक ही ocean आता है, इंडियन ocean, तो ये वाला वहां का होगा, ठीक है. क्वेश्चन नंबर 66. विच अमंग द फॉलोइंग वुड बी द लॉन्गेस्ट डे इन ऑस्ट्रेलिया? द आंसर इज सी, डिसंबर 22. क्वेश्चन नंबर 67. द हिंदू एंड जैन माइथोलॉजी रेफर टू विच अमंग द फॉलोइंग एज द सेंटर ऑफ यूनिवर्स? द आंसर इज ऑप्शन सी, माउंट मेरू. क्वेश्चन नंबर 68. ब्रिंग आउट द सी विच हैज नो कोस्ट लाइन. सरगैसो सी, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन के बीचों बीच आता है, सराउंडेड बाय द ओशन करंट्स. So Sargasso C is the answer. Question number 69. Which among the following is the largest tropic lake in the world? The answer is Lake Victoria. Question number 70. On which among the following dates World Hindi Day is celebrated? The answer is January 10. ऐसे तो इंडिया में एक सेलिब्रेट किया जाता है हिंदी दिवस 14 सितंबर को, बट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस 1975 में हुआ था, तो तब ये डॉक्टर मनमोहन सिंह ने डिसाइड किया था कि 2006 से जनवरी 10 को वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाएगा. आर्टिकल 343 इसके बारे में बात करता है कि हिंदी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है. क्वेश्चन नंबर 71. विच अमंग द फॉलोइंग वाइस रॉयस वॉज एसोसिएटेड विद द इल्बर्ट बिल कॉन्ट्रोवर्सी? सो द आंसर इज लॉर्ड रिपन. सो व्हाट इज इल्बर्ट बिल? बेसिकली इट वॉज अ लॉ अकॉर्डिंग टू विच जो इंडियन जजेस है वो भी यूरोपियन केसेस की सुनवाई कर सकते हैं, तो इस वजह से ये काफी कॉन्ट्रोवर्सी में रहा और बाद में ये रिमूव हो गया था. सो लॉर्ड रिपन इज द आंसर सी. क्वेश्चन नंबर 72. अरेंज द फॉलोइंग इवेंट्स. तो रॉलेट एक्ट सत्याग्रह हुआ था 1919 में, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930 में, बॉयकॉट ऑफ साइमन कमीशन 1928 एंड क्विट इंडिया मूवमेंट 1942. तो सीक्वेंस से जोड़े तो इसका आंसर आता है ऑप्शन बी, 1, 3, 2 and 4. क्वेश्चन नंबर 73. द ओनली सेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस विच वॉज प्रिसाइडेड ओवर बाय महात्मा गांधी वॉज हेल्ड एट विच प्लेस? सो इट वॉज हेल्ड एट बेलगांव, ऑप्शन ए इज द आंसर, बेलगांव. Question number 74. At which among the following places national flag was hoisted for the first time in India? The answer is option C, Kolkata. Question number 75. Bring out the only incorrect statement. Kaveri is the longest river in Tamil Nadu, correct? India is the second largest producer of chilies after China. Ye galat hai. Option C, Regulating Act 1773 established a Supreme Court in India, correct? ऑप्शन डी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया इज अपॉइंटेड एज पर आर्टिकल 1976 इज ऑल्सो करेक्ट. तो यहाँ पे चिलीज का जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे दुनिया में वो है चाइना और उसके बाद आता है मेक्सिको. क्वेश्चन नंबर 76. उद्यमी हेल्पलाइन इज फॉर व्हाट?
So it is for MSME enterprises, micro, small and medium-sized enterprises. Option D is correct. Question 77. What is the upper limit of RTGS transaction in India? पहले समझते हैं कि RTGS क्या है. RTGS मतलब real time gross settlement. मतलब इस केस में आप जब भी payment bank को करते हो, तो within 2 hours वो पैसे recipient को bank से transact हो जाने चाहिए. Okay. इसका कोई भी maximum limit नहीं है, but इसका minimum limit है 2 lakhs. और NEFT जो ट्रांजैक्शन होता है ये बैच मोड में होता है. एक बैच में ये बहुत सारे रिक्वेस्ट को रखता है. अगर जो आपने रिक्वेस्ट उस टाइमिंग के बाद में डाली तो फिर आपका जो रिक्वेस्ट है वो फिर नेक्स्ट बैच में ही जाएगा, इस बैच में नहीं जाएगा. और तीसरा तरीका है IMPS. IMPS से आप मोबाइल से ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं. एक डिफरेंस जो RTGS, NEFT और IMPS में एक बड़ा डिफरेंस ये है कि IMPS 24x7 ऑपरेट करता है जबकि बाकी दोनों 24x7 ऑपरेट नहीं करते. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था वो ये था कि अपर लिमिट क्या होता है RTGS ट्रांजैक्शन का, तो इसका कोई लिमिट नहीं होता. क्वेश्चन नंबर 78. हु अमंग द फॉलोइंग हैज रिटन द बुक ग्रोथ एंड फाइनेंस? सो द आंसर इज सी रंगराजन. Question number 79. Which among the following is popularly known as the mercantile law of India? The answer is option A, contract law. Question number 80. Mutual funds are regulated in India by which among the following? The answer is RBI and SEBI both. Question number 81. In which year Mission Olympics in Army program was launched? The answer is 2001. Question number 82. Check which is not an agency of the United Nations. Iska option A hona chahiye correct answer. Question number 83. An Indian who became president of the International Court of Justice is? Iska answer hoga A, Dr. Nagendra Singh. Question number 84. Which of the following countries is not a permanent member of the UN Security Council? तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में कुल होते हैं 15 मेंबर, इसमें से 5 मेंबर्स होते हैं परमानेंट और 10 मेंबर्स होते हैं नॉन परमानेंट. 2 साल के बेसिस पे ये बार बार इलेक्ट किए जाते हैं. तो ये जो 5 परमानेंट मेंबर्स है वो कौन कौन है? तो वो है यूके, यूएसए, रशिया, फ्रांस एंड चाइना. तो इसमें से कौन सा ऑप्शन नहीं होगा? जापान नहीं होगा. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट. क्वेश्चन नंबर 85. हु हैज बिकम द फर्स्ट इंडियन क्रिकेटर टू स्कोर 2000 रन्स इन द T20 इंटरनेशनल क्रिकेट? द आंसर इज मिथाली राज. क्वेश्चन नंबर 86. हु हैज बीन क्राउन्ड फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2018? द आंसर इज अनुकृति व्यास. क्वेश्चन नंबर 87. विच रिनाउंड पर्सनैलिटी हैज बीन अपॉइंटेड एज द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ सिक्किम गवर्नमेंट? The answer is A.R. Rahman. Question number 88. The first bi-annual Indian Air Force Commanders Conference 2018 was held in which city? Option A is correct, New Delhi. Question number 89. Which was the theme of National Statistics Day 2018? The answer is Quality Assurance in Official Statistics. Question number 90. Who has been crowned as the India's first tribal queen? The answer is Pallavi Durua. 91. Under India's Smart Cities Awards 2018, which smart city has been selected for City Award for showing great momentum in implementation of projects? The answer is C, Surat. Question number 92. Who has been sworn in as the new Prime Minister of Italy? The answer is Giuseppe Conte. Option C. Question number 93. What is the India's rank in the Global Peace Index 2018? The rank is actually 137 और ये चारों के चारों options में कहीं नहीं है, तो ये question actually गलत. Question number 94. What is the theme of 2018 World Oceans Day? The answer is Preventing Plastic Pollution and Encouraging Solutions for a Healthy Ocean. Option D is correct. Question number 95. Which Indian Armed Forces is observing the year 2018 as the year of disabled soldiers in the line of duty? Option A, Indian Army is correct. Question number 96. Who has been honored with the DRDO Lifetime Achievement Award 2017? The answer is option D, V.K. Saraswat. Question number 97. The military exercise of Indian Army Gandiv Vijay 2018 was concluded in which state? The answer is Rajasthan, B. Question number 98. Upper part of the sea aquatic ecosystem contains? The answer is C, plankton and nekton. Question number 99. Greenhouse effect is warming due to? Option C is correct. Increase in temperature due to increase in carbon dioxide concentration of the atmosphere.
Question number 100. Study the interrelationships between organism and their environment is called as what? So the answer is A, ecology. So this was the solution of general awareness paper of ASO.